हे गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। तो दोस्तों, मैं करने वाला हूँ बैट की अनबॉक्सिंग। तो देखिए, आप करते हैं बैट की अनबॉक्सिंग। यह है बैट हमारा। तो देख सकते हो, ये बैट बहुत ही बढ़िया क्वालिटी का है। तो देख सकते हो, ये बैट ऐसा स्टोन का है। देखिए, ये देखिए बैट। तो दोस्तों, बहुत ही प्यारा बैट है। और बाकी आप कमेंट करके बताओ बैट कैसा लग रहा है। मेरे हिसाब से तो बैट का वेट बढ़िया है, लाइट है। तो आप बताइए बैट की क्वालिटी कैसी लगी आपको। तो मिलते हैं आपको नेक्स्ट व्लॉग में।